अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका मेज़बान किसान टीवी के साथ किसान टीवी के साथ। आज हम आपके लिए एक खूबसूरत ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन जो है पहले से गाय बछड़ी लाई, इंतहाई खूबसूरत माशाल्लाह जी। और ये है जी इसका अभी 5 माह हुए हैं इसको जी। और मालिकों की तरफ से इसकी डिमांड है 2,10,000 रुपये। चेक करेंगे, देखें, है तो खूबसूरत। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। डिस्क्रिप्शन में राब्ता नंबर दिया जाएगा।